भाग से हम 9 टाइम रबिंग करते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9। दूसरी साइड 1 2 3 4 5 6 7 8 9। उसके बाद कॉलर बोन पर हल्का सा प्रेशर देना, 6 सेकेंड यहां हमें होल्ड करना, 6 सेकेंड होल्ड, हल्का सा जर्क और फिर यहां पर 6 सेकेंड होल्ड। चौथा पॉइंट 6 सेकेंड होल्ड, और लास्ट पॉइंट सिक्स पॉइंट, और यहां पर भी 6 पॉइंट, 6 सेकेंड होल्ड। बहुत इफेक्टिव ट्रीटमेंट